अभी हम जिस जगह पर है यहाँ पे बहुत बदबू है। उसका कारण ये है कि यहाँ पे लोगों की बॉडी, डेड बॉडीज जो है वो उसी पड़ी है, इस तरह की निकलती नहीं पड़ी। देख लिया आप लोगों ने, ये है असम की स्थिति। यहाँ पर सब कुछ तबाह हो चुका है बाढ़ के प्रकोप से। वहाँ न जाने कितने लोगों की जानें जा चुकी हैं, न जाने कितने घर जुड़ चुके हैं। ये बाढ़ जो 19 जुलाई से 24 जुलाई के बीच अपने चरम पर थी, पर आज 5 अगस्त 2026 को भी वहाँ पर 5 फीट तक जमीन के स्थल से पानी भरा हुआ है। आज भी वहाँ लोगों के घरों में जमा गाद और भयंकर बदबू का सामना करना पड़ रहा है। वहाँ आज सभी कुएं और हैंडपंप बाढ़ के पानी से प्रदूषित हो चुके हैं। वहाँ लोगों के पास पीने के पानी की तक की व्यवस्था नहीं है। कहाँ है मीडिया, कहाँ है सरकार जो चुनाव के टाइम बड़े बड़े वादे करती है? क्या असम में रहने वाले लोग इंसान नहीं है क्या? इनके साथ में आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ऑनलाइन बहुत से उद्योगपति जैसे अनन्या बिड़ला, अलक पांडे, रणबीर हुड्डा और बहुत से बड़े क्रिएटर जो बाढ़ पीड़ित लोगों की मदद कर रहे हैं। कोई वहाँ खुद जा रहा है तो कोई बाढ़ पीड़ित लोगों के लिए फंडिंग इकट्ठा कर रहा है। मैं आप सभी लोगों से हाथ जोड़कर ये अपील करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि देश के सभी लोग असम के लोगों की मदद करने के लिए आगे आएँ। जय हिंद। सबने तो सब कह दिया।